हेलो बच्चों, आज हम करेंगे साउंड ऑफ सी के। बेटा सी के का फोनिक साउंड है क। ठीक है, अब हम इनके कुछ वर्ड पढ़ेंगे। जैसे डी का फोनिक साउंड है ड, यू का अ, सी के का क, ड अ क, डक। एल का ल, ओ का ओ, सी के का क, ल ओ क, लोक। पी का प, आई का ई, सी के का क, प ई क, पिक। आर का वॉनिक साउंड र, ओ क, रोक। एस का स, आई का ई, सी के का क, स ई क, सिक। एन का न, ई का ए, सी के का क, न ए क, नेक। एफ का फोनिक साउंड फ, आर का र, ओ का ओ, सी के का क, फ र ओ क, फ्रॉक। बी का फोनिक साउंड ब, ए का ए, सी के का क, ब ए क, बैग। बेटा जब भी सी के साथ में आए तो आपने इसको क पढ़ना है। ओके बेटा।